Good morning, student. Welcome back. We will start our new lesson, that is birds, beaks, and claws. So, student, first of all, we need to understand that birds, they don't have teeth. They have a beak. Instead of teeth, they have a beak that is called bills. बर्ड्स की कोई दांत नहीं होते हैं और उसकी जगह उनकी चोंच होती है जिसको बिल्स कहा जाता है. Beaks. Birds use their beaks to do many things. To pick grains, tear flesh, bite, and feeding their young ones. बर्ड्स अलग अलग प्रकार के बर्ड्स होते हैं, उनकी बीक भी बहुत अलग अलग प्रकार के होते हैं. और जो बर्ड्स होती हैं वो अपनी चोंच, अपनी बीक ग्रेन को पिक करने में, फ्लैश को टेयर करने में, बाइट करने में, फीड करने में अपने बच्चों को, और या फिर खुद खाने में उनका बीक उनकी हेल्प करता है. ऑल्सो द बीक टू क्लीन एंड स्मूदन देयर फेदर. अक्सर देखा गया है कि जो बीक बर्ड्स होती हैं अपने ही बीक के हेल्प से अपने पंखों की सफाई करते हैं, एंड दैट इज कॉल्ड प्रीनिंग. उसी को कहा जाता है प्रीनिंग. यहाँ पे प्रीनिंग वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट, टू मेक नेस्ट. अपने ही बीक से वो नेस्ट बनाते हैं, और वो नेस्ट बनाने के लिए अपने बीक का इंतजाम अलग अलग चीजों को लाने में करते हैं. लाइक बर्ड्स कैरी मटेरियल्स लाइक ग्रास, twigs and leaves in their beak. They use these material to make a nest using their beak as a tool to feed their young one. इसी तरह जैसे कि हमने कहा कि अपने बी को की हेल्प से वो अलग अलग चीजें लाने में यूज करते हैं, और वो एक तरीके से औजार है, उनका टूल है. और आखिरी में देखेंगे तो टू फीड देयर यंग वन. तो इस लेसन में सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि उनके किस प्रकार के बीक होते हैं और किस प्रकार के क्लॉ होते हैं. नेक्स्ट, आप देख सकते हैं यहाँ पे इतने सारे बर्ड्स हैं, और यहाँ पे ये पैरेट है, और देखो किसी के बीक हुक्ड शेप के हैं, किसी के शार्प पॉइंटेड है, लॉन्ग है, किसी के शॉर्ट है, और किसी का बहुत बड़े बीक है. तो हम एक एक करके देखते हैं इनको. तो द बीक ऑफ बर्ड टेल अस अबाउट लॉट, द काइंड ऑफ फूड दे ईट एंड हाउ दे गेट देयर फूड. उनकी बीक से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि किस प्रकार का, किस साइज का खाना वो खाते हैं. सबसे पहले हम देखेंगे स्टूडेंट हुक्ड बीक. मतलब हुक जैसा उनका बीक होता है. आप देख सकते हैं हुक. पहला एग्जांपल है आउल. ये आउल का पिक्चर है, और उसकी बीक आप देख सकते हैं फ्रंट व्यू से. ये ईगल है, और ईगल की बीक आप देख सकते हैं. अगेन इट इज बीक इज कर्व्ड, हुक शेप. दिस इज वल्चर, एंड वल्चर का बीक आप देख सकते हैं हुक शेप अगेन. दिस इज हॉक, एंड अगेन the beak is curved. Okay, the hooked beak of owl, okay, eagle, vulture, and hawks are very strong and sharp. बहुत ही स्ट्रॉन्ग होते हैं, शार्प होते हैं. और ये क्योंकि स्ट्रॉन्ग है, शार्प है, तो इजीली किसी भी चीज को, लाइक फ्लैश को खाने में इनको आसानी होती है. ओके, दे हेल्प द बर्ड टू बाइट एंड टियर द प्रे इनटू पीसेस. फ्लैश को टुकड़े टुकड़े करने में हेल्प करते हैं. आगे देखेंगे स्पेयर शेप्ड. ये देख सकते हैं आप स्पेयर शेप. किंगफिशर है, नाम से पता चलता है किंगफिशर की बीक. हेरॉन. Kingfishers and herons have spear-shaped beaks. Spear-shaped मतलब लॉन्ग तो है ही, शार्प भी है, पॉइंटेड भी है. तो एक चीज ये याद रखिए स्टूडेंट, दे आर लॉन्ग, शार्प एंड पॉइंटेड. दे हेल्प द बर्ड टू स्पेयर फिश. आसानी से फिश को पकड़ने के लिए, खाने के लिए इनकी जो बीक होती है वो इस तरह से मॉडिफाई है. आगे है स्ट्रेनर. आप देख सकते हैं दिस इज डक, स्वैन. इनके बीक आप अगर अच्छी तरह देखेंगे तो देखिए फ्लैट है थोड़ा सा. ओके,
स्ट्रॉन्ग तो है ही, उसके बावजूद ये फ्लैट है विथ स्ट्रेनर, स्ट्रेनर लगे, 2 छेद टाइप के होते हैं। तो डक्स एंड स्वैन हैव स्ट्रॉन्ग flat beaks with strainer all along the edges that allow water and mud to go out. Okay, next है चैजल शेप्ड। चैजल शेप मतलब ये एक ऐसा बर्ड होते हैं, ऐसे बर्ड के जो बीक होते हैं ये बहुत मतलब चैजल शेप का होता है ताकि वो किसी में छेद कर सके। ठीक है, तो मोस्टली ऐसे जो बीक होते हैं वो वुड पेकर में पाए जाते हैं। Woodpecker have long and slender chisel-shaped beak, tapering at the tip. They help the birds to make hole and catch insect in the tree trunk. ताकि ये आसानी से पेड़ों के बीच में जो गैप रहता है वहां पे अगर इन केस अगर कोई इंसेक्ट है तो इजीली अपने बीक से उसको कैच कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है ट्विजर शेप। ट्विजर मीन्स इट्स काइंड ऑफ चिमटा। तो ये 2 बर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं, हूप्स एंड वैबलर हैव लॉन्ग एंड थिन ट्विजर शेप्ड beak to pull out insect from the hole in the ground. बेसिकली ग्राउंड में अगर कोई इंसेक्ट बैठा हुआ है, ठीक है, किसी छेद में, तो ये बर्ड इजीली, क्योंकि छोटे बर्ड्स हैं ज्यादा ऊपर उड़ नहीं सकते हैं, तो इजीली इनको ये जो बीक है, ट्विजर शेप बीक है चिमटा टाइप का, आसानी से हेल्प करता है इंसेक्ट पकड़ने के लिए। नेक्स्ट है क्रैकर। आपने देखा होगा मोस्टली हम इस तरह के बर्ड देख सकते हैं जिनकी बीक बहुत छोटी सी है ना, ताकि छोटी भी है, थिक भी है, कॉनिकल भी है, ताकि इजीली वो बीज खा सके, अपना दाना खा सके, अपना फूड खा सके। तो ऐसे बीक हम देख सकते हैं स्पैरो में। ओके, पीकॉक। ओके, तो स्पेशली sparrow and peacock have cracker beak that are short, thick, and conical. They help the bird to break and crush seeds. Help करती हैं bird को, to break and crush seed. Next is sparrow, pigeon, peacock, and finches. They have short, hard, and horny beak. Short भी है और हार्ड भी है और हॉर्नी भी है। ओके, ये हमने पहले पढ़ चुके हैं, ये कुछ और पिक्चर्स हैं। हमने हेरॉन पढ़ा है, किंगफिशर, spear like fish, spear like beaks of the heron and the kingfisher help to catch fish। हमने पहले एग्जाम्पल पढ़े हुए हैं। ये वल्चर का हमने हुक शेप पढ़ा था, है ना। A strong hook beak for tearing flesh is found in eagle and vulture। ये देखिए वापस हुक शेप देख सकते हैं, हार्ड एंड शार्प कर्व्ड शेप beak for tearing flesh of small animals, hook beak for cracking nuts and seed from fruits। ओके, ये देख सकते हैं, a hook beak for cracking nuts and seed from fruits is found in parrots। Parrot beak also help it to climb up tree। पेड़ में ऊपर चढ़ने के लिए ये अपने बीक का ही हेल्प लेते हैं। देख सकते हैं वुडपेकर में, देखिए किस तरह से इनका बीक है, और स्ट्रॉन्ग एंड हेवी बीक फाउंड इन वुडपेकर। स्वैलो सॉफ्ट है, ब्रॉड है, बीक है। ओके, the swallow fly with their beak wide open and catch hundred of flies and insects which stick inside the mouth। अपना मुंह खोल के ही जाता है, वो अपना बीक को खोल के जाता है ताकि जो भी इंसेक्ट आए उसके मुंह में डायरेक्टली चले जाए। अब हम पढ़ेंगे फीट एंड क्लॉ। फीट मतलब पैर, क्लॉ मतलब जो नाखून है। तो बेसिकली बर्ड्स हैव 2 feet। दे हैव क्लॉज ऑन देयर फीट। जो नाखून है वो उसके फीट में है। क्लॉज हेल्प द बर्ड्स टू कैच देयर फूड। अब ये जो उसके क्लॉ है किस लिए हेल्प करते हैं? बर्ड को फूड को कैच करने के लिए। पर्च ऑन ब्रांचेस एंड टू मूव अराउंड। They have feet according to the environment they live in and the food they eat. Wedding, crane, stork, heron। आप देख सकते हैं इनके feet किस तरह से हैं। Cranes, storks, and herons have long legs with wadding claws that are spread out them
To walk easily in shallow water without sinking, ताकि वो डूबे ना, सिंक ना करे और इजीली वॉक कर सके। इस तरह से इनके पंजे होते हैं, 3 आगे की तरफ है and one is towards behind. Next, feet and claws of sparrow, pigeon. इसको पर्चिंग कहा जाता है, ऐसे बर्ड जिनके पैर इस तरह से होते हैं, feet. Now let's see the claw of some bird that help them to catch their food, perch on branches and to move around. ऐसे बर्ड जो पेड़ों में इजीली चढ़ सकते हैं, इनके फीट को पर्चिंग कहा जाता है। पर्चिंग में क्रो, रॉबिन एंड स्पैरो, आप अच्छी तरह देखिए इनके फीट, देखिए क्लॉ, देखिए उनके। क्रो, रॉबिन एंड स्पैरो, तीनों की पिक्चर यहाँ पे है। हैव पर्चिंग क्लो विद द टोज इन फ्रंट एंड वन बिहाइंड, 3 toes in front है और एक behind है, with curls around the branch to hold it firmly. This helps the bird to sleep even while perching, है ना? Okay, next is grasping. Eagle, hawk and owl. इनके पंजे आप देखिए students. Birds like eagle, hawk and owl have large भी है, curved भी है, grasping claw called talons to catch, kill and carry prey. They have 3 toes in front and 1 at the back. 3 आगे है, एक पीछे है। आगे है ऐसे बर्ड जो स्विम करते हैं, जैसे डक एंड स्वैन। तो इनकी फीट आप देखिए कितनी अलग है, वेब्ड है ना, ताकि वो इजीली स्विम कर सके। Ducks and swan have swimming claws. They have webbed feet with 3 toes in the front and 1 small toe at the back. The feet work as they are like this because for swimming. अब ऐसे बर्ड जो स्क्रैच करते हैं, आप देख सकते हैं, hen and pigeon, इनके आप देखिए इनके फीट देखिए, इनके क्लॉ देखिए। Hen and pigeons have strong scratching claw with again 3 toes in front and 1 behind. And this type of feet help them to scratch the ground to find food. Okay, next woodpecker, देख सकते हैं इनकी फीट देखिए। Parrot, इनकी फीट देखिए, have climbing claw with 2 toes in the front and 2 behind. देखिए 2 आगे हैं, 2 पीछे हैं इन बर्ड्स के, और ये इजिली हेल्प करते हैं बर्ड को क्लाइंब करने के लिए। क्लाइंब अप डाउन विथ साउथ वे ऑन ट्री ट्रंक। यहाँ देखिए आप, एक ऐसा बर्ड ऑस्ट्रिच, इसके जो पैर है, फीट है, क्लॉ बिल्कुल अलग हैं। ऑस्ट्रिच इज फास्ट रनिंग बर्ड, बच्चों आपको मालूम होना चाहिए। दिस इज द वन ऑफ द बर्ड which can run very fast because of it has very long legs and with running claws, you know, you can see. Okay student, that's all for today's class student. Hope you like this video. Thank you for watching.